दोस्तों नमस्कार, मैं विनोद शर्मा पॉलिटिकल चौपाल से। आज़ादी के तराने सीरीज जो चल रही है उसमें हमें आपका बहुत प्यार मिल रहा है। आज हम बड़े सौभाग्यशाली हैं कि हमारे बीच देश के जाने माने कवि चंद्रभानु मिश्र जी अपनी बेहतरीन देशभक्ति से जुड़ी हुई भारतीय संस्कृति की पूरी झलक दिखलाती हुई एक कविता प्रस्तुत करेंगे। चंद्रभानु मिश्र जी प्रतापगढ़ जिले के सहसपुर गांव के निवासी हैं। आप एमए इतिहास, शिक्षा शास्त्र और भूगोल पे आपने किया हुआ है। आप इस समय दिल्ली में सहायक अध्यापक के रूप में आपने काम किया है और दिल्ली नगर निगम ने आपको वर्ष 2000 में पुरस्कृत भी किया है। उसके साथ साथ आपने इतनी पुस्तकें लिखी हैं कि खजाना है। आपकी कुछ पुस्तकों में 2009 में प्रकाशित नागफनियों के गुलाब, 2010 में अल्पनाएं भावों की, मुक्तक संग्रह, गीत संग्रह, श्रीमद् भगवत गीता का दोहानुवाद, गीतिका संग्रह और इसके साथ साथ आप उत्तर प्रदेश नागरिक सुरक्षा संगठन के घटना नियंत्रण अधिकारी, संस्कार भारती में आप सह महामंत्री के रूप में काम कर रहे हैं और बड़े बड़े कवि सम्मेलनों में आपकी उपस्थिति बराबर रही है। ऐसे चंद्रभानु मिश्र जी ने बहुत अच्छी अच्छी कविताएं लिखी हैं। उनमें से एक कविता आज आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। इसको हम 2 हिस्सों में प्रस्तुत करेंगे। उसका एक हिस्सा आज और एक कल प्रस्तुत होगा। आप सुनिए चंद्रभानु मिश्र जी की यह देशभक्ति, भारतीयता को झलकाती हुई कविता। सारी दुनिया यहीं सीखती जन्म मृत्यु का गान, सारी दुनिया यहीं सीखती जन्म मृत्यु का ज्ञान। ये है अपना हिंदुस्तान, ये है अपना देश महान। युद्ध किया जब अंग्रेजों से उस टीपू सुल्तान ने, रंगपट्टनम में छोड़ा था रॉकेट हिंदुस्तान ने। मेरी यह तकनीक चुरावे, मेरी यह तकनीक चुरावे, बनते आज महान। पहला प्रक्षेपण करके हम किए नहीं अभिमान, ये है अपना हिंदुस्तान, ये है अपना देश महान। मेरे ही ग्रंथों को पढ़कर जॉन स्पीकी जाना, नील नदी के उद्गम तक का कैसा ठौर ठिकाना। अमर सरोवर इसी नाम से थी इसकी पहचान। चांदी जैसे गिर पर्वत वाला है यह स्थान, ये है मेरा हिंदुस्तान, ये है मेरा देश महान। दुनिया को भूगोल पढ़ाए मेरे गिरितरुवासी, प्रिय बंदर सुग्रीव हमारा भूबेता सन्यासी। सिया खोज में उसका ही था गौरव में स्थान, हर बंदर को दिया उसी ने हर एक क्षेत्र का ज्ञान। ये है मेरा हिंदुस्तान, ये है मेरा देश महान। तानसेन सा भीमसेन सा संगीतज्ञ न जाना, 7 स्वरों का मेरे ऋषिगण बुनते ताना बाना। पश्चिम का संगीत नाभि के नीचे रखता ध्यान, भारत का संगीत करे है जनगण का उत्थान। ये है मेरा देश महान, ये है अपना हिंदुस्तान। काल चक्र को भारत ने ही दुनिया को समझाया, अहोरात्र होरा को आवर अंग्रेजों ने गाया। वर्षों पहले दिए भास्कर न्यूटन जैसे ज्ञान,
आर्यभट्ट और मुनि कणाद थे भारत के विद्वान। ये है अपना हिंदुस्तान, ये है अपना देश महान। 184 योनि जगत में ऋषियों ने बतलाया, सबके सुख में अपना सुख है वेदों ने यह गाया। सुश्रुत चरक और धन्वंतरि दिए चिकित्सा ज्ञान, कालिदास भवभूति बाण भी जनगण की है आन। ये है अपना हिंदुस्तान, ये है अपना देश महान। जीवित मृत दोनों ही चेतन बसु जगदीश बताए, भरद्वाज भी शांति पर्व में इसको है समझाए। पाराशर ने दिया पादपों का वर्गीकृत ज्ञान, संश्लेषण की क्रिया बताना उनका ही वरदान। ये है अपना हिंदुस्तान, ये है अपना देश महान। भारत के लघु उद्योगों को अंग्रेजों ने चाटा, काट अंगूठे हम श्रमिकों के हमको मारा डांटा। भारत के कपड़ों पर दुनिया करती थी अभिमान, ढाका के उत्तम मलमल को ढूंढे सकल जहान। ये है अपना हिंदुस्तान, ये है अपना देश महान। ऊपर से ठंडी ठंडी पर अंदर से लावा, ऊपर से ठंडी ठंडी पर अंदर से लावा। मेरे वेद पुराण कर रहे कब से इसका दावा। हुए एडिशन और डाल्टन यद्यपि बड़े महान, तदपि हमारे ऋषियों ग्रंथों के आगे शमशान। ये है अपना देश महान, ये है अपना हिंदुस्तान। वर्गीकरण महाभारत में प्राणी जगत का मिलता, गीता में जीवन द्वंद्वों का सारा उपवन खिलता। शुक्र नीति में अर्थशास्त्र का अद्भुत वर्णन ज्ञान, बेईमानी विद्रोहों का इसमें है निपटान। ये है अपना देश महान, ये है अपना हिंदुस्तान। धर्मराज सा भला यहाँ तो दुर्योधन सा बुरा मिले, शकुनी जैसा कपटी है तो माधव जैसा फूल खिले। इंद्र वरुण मारुत का होता यज्ञों में आह्वान, सभी सभ्यताओं में मिलता रवि का पूजन ध्यान। ये है अपना हिंदुस्तान, ये है अपना देश महान। सारी दुनिया को भारत ने भाषा का वरदान दिया, शब्दों को प्रवाह दे करके हमने जग कल्याण किया। भारत का ही 0 अरब में शिफर बन गया जान, लैटिन में यह जिफर बना 0 इंग्लिश पहचान। ये है अपना हिंदुस्तान, ये है अपना देश महान। सारी दुनिया यहीं सीखती जन्म मृत्यु का ज्ञान। ये है अपना हिंदुस्तान, ये है अपना देश महान। आपको उनकी ये कविता कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताएं, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।